अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तुहाडा होस्ट रहा दोस्त सैयद कामरान सिकंदर ते मेरे नाल मेरी को होस्ट ने नाज़रीन तुहाडा अपना फेवरेट प्रोग्राम पीपल एंड प्लेसेस असीं लैके हाजिर हाँ और अज असीं बहुत जबरदस्त लोकेशन ते आए हैं और तुहानू ओह लोकेशन माहम दसेगी कि लोकेशन कहिड़ी है। ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਡੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਦੇਖਣ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰਨ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੋ ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆ ਪਲੇ ਲੈਂਡ ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਤੇ। ਜੀ ਹਾਂ, ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਪਲੇ ਲੈਂਡ ਹੈਗਾ ਪਿਕਪਾਲ ਟਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਕਿਊਟ ਕਿਊਟ ਨੰਨੇ ਮੁੰਨੇ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊਸ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਵੀਡੀਓ ਗੇਮਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਬਲਕਿ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਵੀ ਖੇਲਾਂਗੇ, ਬੈਠਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਾਂਗੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ, ਬੱਚੇ ਹੋ ਕੇ ਜਿਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਜੀ। ਅੱਜ ਮਾਹਮ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਗੀ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਬੱਚਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੀ ਰਹੇ। ਅਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਤਨੀ ਏਜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਹਾਲੇ ਤੇ ਸਿਰਫ 35-40 ਸਾਲ ਹੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਕੋਈ ਹਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਕੋਈ ਏਜ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੀ ਗੱਲ ਭਰਾ, ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਕੱਢੋ ਨਾ ਵਿੱਚੋਂ। ਓਕੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹੋ ਔਰ ਤੱਕਦੇ ਰਹੋ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੀਪਲ ਐਂਡ ਪਲੇਸਿਸ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੁਣ ਚੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ। ਆਓ ਕੈਸਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਆ ਕੇ ਔਰ ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਵਰਗੇ ਬੱਚੇ ਵੇਖ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀਆਂ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮਸ਼ੀਨਸ ਵੇਖ ਕੇ ਕੈਸਾ ਫੀਲ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਲੇਨ ਲੈਂਡ ਆ ਕੇ ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਰ ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਮੇਰੇ ਫੇਵਰੇਟ ਕਾਰਟੂਨ ਵੀ ਨੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਮਾਸੂਮ ਨੰਨੇ ਨੰਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਬਚਪਨ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ। ਮੇਰਾ ਬਚਪਨ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ? ਅੱਜ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋਵੋਗੇ? ਮੇਰਾ ਬਚਪਨ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਬਚਪਨ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਹੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਹੀ ਰਿਹਾ, ਮਗਰ ਵੈਸੇ ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਨਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਪ੍ਰੈਸ ਹੋ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਟਾਈਪ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ। ਜੈਰੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਦੀ ਆਦਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਮਗਰ ਵੈਸੇ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਪਸੰਦ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਬੰਦਾ ਕਾਲ ਟੂ ਕਰੇ, ਅੱਛੇ ਲੱਗਦੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ? ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਆਇਸ਼ਾ। ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਰੀ ਆਈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਮਝਿਆ ਕਰੀ ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਖਾਨ ਐਂਡ ਆਈ ਐਮ ਨਾਟ ਟੈਰਰਿਸਟ। ਕਿਹੜੀ ਫਿਲਮ ਯਾਦ ਆ ਗਈ? ਅੱਛਾ, ਕਿਸੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ? ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ। ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੇਮ ਖੇਡੀ? ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੇਮ ਖੇਡੀ? ਟਿਕਟਸ ਵਾਲੀ ਜਿਸ ਸੇ ਹਮੇ ਗਿਫਟ ਮਿਲਤਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫੋਰਸ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ? ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਨਹੀਂ, ਹਮਨੇ ਫੋਰਸ ਕੀਤਾ ਥਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅੰਮੀ ਅਬੂ ਨੂੰ ਫੋਰਸ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਣੇ? ਦੱਸੋ, ਵਰਨਾ ਅੰਮੀ ਅਬੂ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ? ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂ? ਮਾਮਾ ਕਰਾਚੀ ਗਏ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਹਮਨੇ ਪਾਪਾ ਸੇ ਕਹਾ ਥਾ ਹਮੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਂ। ਅੱਛਾ, ਪਾਪਾ ਨੇ ਕੁਛ ਖਿਲਾਇਆ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ, ਅਭੀ ਹਮਨੇ ਖਾਣਾ ਹੈ। ਅਭੀ ਖਾਣਾ? ਕਿਆ ਖਾਣਾ ਹੈ? ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਾਪਾ ਕਿਆ ਖਿਲਾਤੇ ਹੈਂ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਨਾਚ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਗਾਣਾ ਵਗੈਰਾ ਸੁਣਾਓਗੇ? ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਨਾਬ ਟੋਮ, ਟੋਮ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਿਆ। ਕਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ? ਫੋਰ ਕਲਾਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ? ਕੈਸਾ ਲੱਗਿਆ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ? ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਪੁੱਛਾਂਗੀ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਸਿਹਤ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਦੱਸੋਗੇ? ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਸਭ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਾਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ, ਤਦੇ ਇਹ ਵੀ ਐਸੇ ਜੋ ਵੀ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਮੰਮੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਿਲਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਮੀ ਹੈਗੇ? ਇਹ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੰਜ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ? ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ। ਕਿੱਥੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ? ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ, ਹਰ ਸੰਡੇ ਪਾਤੇ ਹੈ। ਹਰ ਸੰਡੇ ਆਉਂਦੇ ਇੱਥੇ? ਹਰ ਸੰਡੇ। ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਚ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਸ ਗੱਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ? ਇਹ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਕੋ। ਹਾਂਜੀ, ਟੋਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਕੈਸਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਭਾਈ? ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ। ਤੋ ਅਭੀ ਕੀ ਕੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ? ਲਾ ਕੇ ਕੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ? ਗੇਮ। ਗੇਮ? ਕੌਨ ਸੀ ਗੇਮ? ਕੈਰਮ।
टॉम एंड जेरी कार्टून देख रहे हो कि नहीं? कैसे लगते हैं? आज देखे थी? अच्छा अच्छा, तुम सानू कोई गाना वगैरह सुनाओगे? गाने आते ने? आते हैं, सुनो। आते हैं फिर? गाना कोई भी सुना दो, पंजाबी सुना दो। नहीं आता। सुना देना बेटा, उनको टाइम वेस्ट कर। कुछ भी सुना दो बेटे, कुछ भी, मतलब पोएम सुना दो, कोई भी सुना। मम्मी मम्मी और पापा को कुछ बातें सुना दो। हाँ जी, तुम कुछ सुना दो। क्या बात है जी, अच्छी गल है। बड़े यहाँ काम गए थे, सब्जी की टोकरी में सो रहे थे, बैंगन ने टांग मड़ी रोक पड़े थे, गाजर ने प्यार किया हंस पड़े थे। आपका चैनल बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा चैनल है आपका। सारा प्रोग्राम भी देखते हो ना जी? क्यों नहीं, सर वेलकम। बहुत अच्छा, बहुत सारे प्रोग्राम से ये चैनल बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रोग्राम है आपका। बहुत शुक्रिया, फीडबैक बहुत जबरदस्त। थैंक यू सो मच जी। और गेमा वाल वधिए गेम, बच्चे ने बच्चे से गलबात करके फिर गेमा वाल जाते हो? चलो जी जी। ना जी, तुम देख रहे हो कि माशाल्लाह इस बच्चे ने ज्यादा, इस बच्चा है, बच्चा हेल्दी है, तो इन्ना को नहीं सेहत रात पूछ लिया। खाने में की खाते हो? चिकन खाता हूँ, बिरयानी खाता हूँ थोड़े जी। माशाल्लाह बहुत ज्यादा स्मार्ट लग रहे हैं, चिकन भी खाता तो स्मार्ट में तक की राज है। बस एंड में पानी पी लेता हूँ मैं। पानी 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 दिन च 5-6 किलो चिकन खा लेते हो कि नहीं? नहीं, वन चिकन पीस। हाँ जी, तुम्हारा की नाम है जी? मानूर। मानूर, बहुत प्यारा नाम है। मानूर, कैसे लग रहे अच्छे आते? क्या कैसे लग रहे अच्छे आते? बहुत अच्छा। बहुत अच्छा लग रहा है। कितनी क्लास पढ़ रहे हो? प्ले ग्रुप। पापा ने कुछ खिलाया भी है कि नहीं? की खिलाया? नगेट। नगेट खिलाए नहीं थे पापा ने इन्होंने। तो रज गया, तुम टेलीफोन हो गए? गेम दिखाने हैं, बेबी हॉकी। बल्कि नाजी बेबी हॉकी, बेबी हॉकी में नाजी है कहना चाहूंगा कि सिर्फ बच्चे नहीं खेल रहे बल्कि बड़े भी खेल रहे हैं बेबी हॉकी। ठीक है, आज जरा दिखाओ जी कैसी गेम है और किस तरह खेले जा रहे हैं। देखो ना, रूल एंड रेगुलेशन गेम्स है। तुम देख रहे हो कि रूल्स एंड रेगुलेशन है, होंगी किस तरह खेली जा रही है। बहुत अच्छा है काम है, जितने इंसान खेलना बहुत मजा आता है। मैं खुद भी खेल चुकी है, तो मैं जीत भी चुकी हूं। अच्छा जी जी, मैंने बड़ी अजीब जी गेम लग रही वैसे। नहीं, तो देखो तो अजीब लग रही, तो खेलोगे ना तो जो स्कोर बनेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा चलो, अभी खेलेंगे फिर खेल के पता चलेगा। लेकिन जो अभी खेल रहे हैं ऐसे को पूछना क्यों? हाँ जी सर, की रूल्स एंड रेगुलेशन है इस गेम के? रूल दिए हैं इसके कि आप 7-7 स्कोर करना होता है टोटल ना, इसमें जो पहले 7 पॉइंट जो सबसे पहले करेगा वो विन कर जाएगा। जब 7 हो जाएंगे तो गेम फिनिश हो जाती है। अच्छा, तो कोई इंसेंटिव भी मिल रहा है जितने तो बात? नहीं, इंसेंटिव कोई नहीं है। इंसेंटिव कोई नहीं है जी, गेम एक ही टोकन है और फिनिश। एक्सपेंसिव की नहीं है गेम? सारी गेम्स के लिए एक ही टोकन है बस। कितने का टोकन है? टोकन इसमें पहले तो 6 रुपीज का था, पता नहीं शायद इन्होंने शायद बढ़ा दिया। तुम जीत चुके हो, 7 स्कोर पूरे हो चुके हैं, तुम की महसूस कर रहे हो? महसूस ऑब्वियसली जब बंदा जीतता है तो अच्छा ही फील करता। अच्छा, तुम अपने बेगम नाल खेल रहे हो जी, तो बेगम को हरा के कैसा लग रहा है? बेगम को तो कोई कोई हराता है वैसे, ये तो मेरे वो है कि मैंने हरा दिया। बेगम ने कहा कुटाई करने नहीं, कुटाई करने अलहमदुलिल्लाह बहुत अंडरस्टैंडिंग। कितना वर्ष हो गया शादी? शादी को भी 6 माह हुए। 6 माह हो गए ना, वाजिब नवे हनीमून हो रहे हो जी अभी तेरा? बिल्कुल जी बिल्कुल। कैसी गुजरी मेरे लिए? अलहमदुल्लाह गल कर सकते, कैसे लग रहा जी तुम्हें? अच्छा, बहुत अच्छा। शोहर तो हारना कैसा लग रहा तुम्हें? बहुत अच्छा, हम लोग आते रहते हैं यहाँ पे। हारना अच्छा लगे? हाँ कोई बात नहीं, वो जीत रहे हैं तो मेरी भी तो जीत है ना। अच्छा जी, और जीत रहे हैं तो इन्होंने भी जीते। मेरी लाइफ कैसी लग रही है? खुशी खुशी आप जिंदगी गुजार रहे हो? हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह।
जी नाजरीन कार्निवल ट्रेन एक गेम हैगी है माम तुम खेल के दिखाएगी कि किस तरह खेल दिए तो किन्ने खिलौने कलैक्ट कर दिए खेडो जी माम जी टोकन जवाब पै गए अपडेट हो रही टोकन नहीं पाया टोकन पा टोकन तो बाद नहीं खेल सकते नहीं टोकन तो बिना नहीं अच्छा किन्ने खिलौने तुम कलैक्ट कर लोगे लो जी महम महम टोकन पा रही है जी तो हूँ जनाब गेम स्टार्ट हो गई है तो महम ने जो जिन्हें भी टॉयज है इन्हें कलैक्ट कर रहे हैं अगर कलैक्ट कर रहे हो तुम कल तो मिल जाएंगे तुम पता है ना की हो गया खेडो ना नहीं फिर टोकन दोबारा नो दोबारा चांस नहीं एक टोकन तो एक चांस तुम लूज कर दिता है बस यही तो गेम का चार मिल गया बस काम है किस्मत ही खराब है जगह मैं 50 दफा टोकन इस्तेमाल किया मगर मैं कुछ हाथ थोड़ी किस्मत नहीं है जनाब टॉयस टॉयस कलेक्ट करने के आगे चल रहे हैं हॉर्स राइडिंग देखिए आ जाओ हॉर्स राइडिंग गेम छोटा जहा मुन्ना जहा प्यारा जहा बच्चा हॉर्स राइडिंग कर रहे हैं जी और शुनू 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 छोटा सा बच्चा है बच्चे को पूछ लिया हेलो बच्चा ना छोटा ही कंफ्यूज हो गया अच्छा नाम बता दो अपना नाम तो बता दो ना ओ नो नो अच्छा अच्छा जी नाजिम गेम ऐसा भी है कि हॉर्स है फिजिकली जनाब उन्होंने बनाया है तो हॉर्स और तुम डिस्प्ले स्क्रीन पर नजर आएगा तो असं इस हॉर्स से महम बिठावेंगे महम राइडिंग करेगी माम कितने कोड़ा लैके नस ना जाए तुम अच्छा माम हम तुम दसो कि तुम घोड़े पर बैठ के किस तरह फील हो रहा है कारण असली घोड़े दिन बागा फड़ लो कितने टिकी ना जाना हाँ बोलो असली घोड़े पर बैठ के ना डर नहीं लगा जी नैस घोड़े पर बैठ के क्यों पता नहीं क्यों हो गया असली घोड़े पर बैठे हो डरिंग कितनी है वो दफा रियली यस आज ये बेचारे बेजुबान को तो डर हाँ चलो राइडिंग करो ना लेकिन नाजी मैं इन्हें डिस्प्ले तो मत नजर आएगा स्क्रीन तो ये दिखाएंगे ओहो ऐ महम बैठे जी घोड़े ते और घोड़ा पता नहीं क्यों दौड़ा रहे महम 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 एना तू उसको तुम्हारी बहुत जालिम है ये लोग टोकन पे टोकन डाले जा रहे हैं कितने लेके जा रही घोड़ों क्या बात ओके जी महम की राइडिंग हो गई जी कंप्लेंट कितने कितने तक गया जी किन्नी किन्नी सेफ की हर नाजिन देख रहे सर मैं लोर तो बैठी और एहतमान तक गई ठंडैल तक गई बहुत अच्छा लग्या मगर सांस सांस क्यों चढ़ गया उस डर की वजह तो डर की वजह तो असली कोने बैठ कर डरने लगे ऐसे आर्टिफिशियल गेम लगी कैसी है गेम बहुत मजे की है बम्पर कार की तरफ चली हो जरूर अच्छी गेम लगी है बल्कि बैठने भी हैं चलो बच्चे चला रहे ने बम्पर कार जरा देख के बिछी ना जाना तुम लग नहीं रहा कि ऐसे ही बच्चे बने हुए हैं बिल्कुल नाजरीन बच्चे ना बच्चा बनना बहुत अच्छा लगता है की ख्याल है आज अपना बचपन याद आ गया ना बचपन है हजे ही मेरे बचपन बाकी है हजे मेरी कहीं कोई एज ज्यादा है मगर फिर भी बच्चे ना आके बहुत अच्छा लग रहा है महम कार राइडिंग करके दिखाएगी जी हाँ बंपर कार जरा देखने हैं उनका डीएस स्किल क्या स्किल की है ये तक तुम याद है कि ये दफा मैं कार चल ड्राइव कर रही थी मैं कार एक मोटरसाइकिल ऊपर ले आई थी तौबा तौबा यार बिल्कुल सुल्तान गोल्डन दी शिगिर दी
कैसा लगा राइडिंग करके? बहुत अच्छा लगे। अच्छा असं इतों के मैनेजर ने को पूछ रहा किहो जिहा इतने माहौल है, किहो जिहे लोग आते हैं और एटमोसफेयर के हवाले इन्हां नाल गल करनी। बच्चों को कैसा लगता है आके? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। साडे नाज़रीन कुछ दसो इतों का एटमोसफेयर, इतों का माहौल, इतों की जो मशीन है उन्होंने कारदगी थोड़ा नाज़रीन पता लगे। जो अभी आपके पास ये जो बंपर कार थी, ठीक है, ये इस एरिया में किसी के पास नहीं है अभी तक, ठीक है, ये हमारे पास है। और जब लाइट चली जाती है हमारे पास जनरेटर का इंतजाम है और उसके अलावा हमारे पास फुल सिक्योरिटी है। बिल्कुल, लाइट का तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि हर घंटे बाद तो लाइट जाती है, तो अगर इतने आए हैं इतने कस्टमर्स तो लाइट ही नहीं है तो बड़ा डिस्टर्बेंस होगी, इसलिए सर प्रॉपर अरेंजमेंट है। लोग ज्यादा आते हैं अगे पीछे भी दिन वगैरह तकरीबन फ्राइडे सैटरडे संडे ज्यादा रश होता है दूसरे दिनों की निस्बत, लेकिन संडे खास तौर पर ज्यादा रश होता है। बच्चे माशाल्लाह काफी अच्छा फील करते हैं, माशाल्लाह छुट्टी वाला दिन होता है, बच्चे एंजॉय करते हैं तो काफी अच्छा जो है वो। हमारी जो है वो मंडे टू सैटरडे जो है वो 3 से रात 12 बजे तक है, ठीक है, और संडे जो है वो 12 से और जो 12 मिडनाइट। अच्छा, मैं देखा कि बच्चों के अलावा इतने दूसरे एज से ओल्ड एज से लोग हैं ना, वो भी बहुत ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं। जी काफी माशाल्लाह बड़ों की भी गेमें हैं, बच्चों के झूले वगैरह हैं और काफी जो एंजॉय करते हैं, काफी बच्चे आते हैं। और देखिए स्कूल सिस्टम भी है, यानी कि टूर्स वगैरह भी हैं स्कूल के, उनके लिए फ्री कॉइन्स भी होते हैं, हर तरह के जो है वो जो है वो दी जाती है। सूर्या हर रोज इतनी होने तो दिन नहीं करता कि तुम कोई गेम वगैरह खेलो जिस तरह के मैं माशाल्लाह नहीं खेलते हैं, ठीक है, जब रश नहीं होता फारग होते हैं तो हम आपस में जो है दो दोस्त मिलके वो खेल लेते हैं, तो ऐसी वो है गेम्स ऐसी जो बच्चे खेल लेते हैं, हम भी खेल लेते हैं, फारग बैठे होते हैं तो दिल करता है कि जी चले जी हम भी शुगर मिला कर लें। शुगर मिला तो होना चाहिए जी, अगर लाइफ से शुगर मिला ना हो तो फिर लाइफ क्यों गुजरे ना, बुढ़े हो गए हो। अच्छा मैं हूँ मेरी जुटे मैंने तो सुला रहे हो हैं अगे वी और अच्छे अच्छे गेम बहुत नेता देखिए और सबू गाइड भी करेंगे यार। बिल्कुल नाज़रीन एक एल्विस गेम है ये और तुम दिखाने हैं कि आप किस तरह खेली जा रही है, तुम देख रहे हो एल्विस? हाँ जी मैं देख रही हूँ, मगर मैं तो समझी तो शायद कोई पियानो वगैरह, मगर नहीं एक गेम है। तुम काम एक चीज से गौर किते नहीं पहले मैंने भी किया हुआ, पहले भी आए कि दो बच्चे बहुत स्मार्ट हैं, जरा बच्चा गेम खेल रहा भी बहुत ज्यादा स्मार्ट है। हेलो हेलो क्या हाल है तुम्हारा? ठीक। कैसा लग रहा गेम खेल के? अच्छा। अच्छा इस गेम की रूल्स है कुछ सारे नाज़रीन दसो ना। बस शूट करके फिर मारते हैं फिर नीचे चले जाते हैं। किस तरह कर रहे हो? यहाँ पे ऐसे ऐसे हिलते हैं जब फिर यहाँ से थोड़ा सा बॉल फेंके। अच्छा नाम बॉल में नीचे नहीं जान देना, बॉल में सेव करना है। ठीक है ठीक है। और देखो बॉल उधर चली गई है। देखो अच्छे से बॉल में किक करवानी है, अगर यहाँ से नीचे गुजर गई ना तो फिर हाँ जी फॉल हो जाएगा। हाँ जी देखे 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 देखे। अच्छा तो अपने पेरेंट्स ना लाए कल आए? हाँ भाई के साथ आया। किसके साथ? भाई के साथ आया। अच्छा डेली आते हो कभी कभी? ये पहली बार आया। पहले तो पाया फाइल से गेम पहले कभी खेली थी? हाँ मैंने खेली हुई है पहले। अभी क्यों भी आज सेहत तुम पूछना चाह रहे तो पूछ लो। नहीं बहुत बच्चा पूछ लिया चारा बच्चा। अच्छा एक गल दसो के दिन च माशाल्लाह 15-20 रोटियां खा लेंगे? नहीं नहीं चिकन की 3-4 किलो। ओके ओके जी नाज़रीन चिकन कॉप एक गेम है ये, तो इन्हें इंसेंटिव भी मिल रहा है इन्होंने, अंडिया में सेव करना है और जिन्हें अंडे सेव करेंगे उन्होंने इंसेंटिव भी मिलेगा, कोई टिकट भी मिलेगी इन्होंने। देख लो असं यही सोच रहे कि सिर्फ चिकन खाने वाला उन्होंने एक गेम भी बना दी है, जेन देखो लेकिन बच्चे बड़े शौक न खेल रहे हैं इतने। अच्छा एक जरे अंडे ज्यादा अंडे इकट्ठे होंगे तो बच्चों के कोई टिकट वगैरह की चीज़ नहीं मिलेगी? हाँ जी इन्हें इंसेंटिव की मिलेगा बच्चों अगर अंडे सेव कर लेंगे, तो बच्चे अगर ये सेव कर लेते हैं ये टिकट्स निकलती है गेम में से, ठीक है, अगर ये 100 करेंगे बच्चे, ठीक है, इसी तरह अंडे पकड़ के पॉइंट ज्यादा बनेंगे उनके, ठीक है, 100 करेंगे तो फिर उनको प्राइज मिलता है। कुछ ये टिकट से उन्होंने मिली नहीं? अच्छा आप क्यों इसमें दे रहे बेटा? हाँ जी ये टिकट्स हैं भैया, ये 100 करने पे प्राइज मिलेगा, ये ऐसे एक काउंट होगी, ठीक है, ये एक काउंट होगी ऐसे, ठीक है, और इसके अलावा हमारे पास रिडेम्पशन है सामने लगी हुई, वो हम बच्चों को उसके प्राइज देते हैं 100, 200, मिनिमम 100 है और मैक्सिमम 2000 है। तो बहुत ज्यादा प्राइस है ना? जी बहुत ज्यादा प्राइस है, लेकिन 14 अगस्त से पहले जरा साढ़े को तो मोबाइल भी सीगा, यानी कि 10,000 टिकटा कहते एक मोबाइल मिलता खुद ही गेम खेलते हैं शायद मोबाइल, लेकिन इस गेम के
नहीं है पता तुम नहीं नहीं सुनाउंदी बात थोड़ी जितना सी सही ईमानदारी बड़ी जबरदस्त गेम है बच्चे किस तरह मैंने लेंदे नहीं गेम ज्यादा रुझान बढ़ रहा है इस गेम का ज्यादा रुझान है जी लेकिन और भी गेम ऐसी जिन्हें जो टिकटा निकलिया ने ठीक है एक और गेम है मैं आपको दिखाता हूँ ठीक है उसमें से गेम निकलती है यानी कि टिकट्स निकलती है और एक कॉइन के साथ जैकपॉट लगता है उसका 100 टिकट्स निकलती है उसके साथ एक कॉइन के साथ और एक कॉइन के साथ ही वो प्राइज दिया जाता है अच्छा नाम तुझे गल नोट की कि इस हालात के बच्चे जिमें कि दहशतगर्दी हो रही है या लोग बहुत परेशान ने और घर महसूर होकर रहे हैं तो इस हालात के बावजूद तुम देख रहे हो गेम गेमें कि लाहौरी है किन्ने जिंदा दिन होंगे ने कि आप किसी चीज़ की परवाह नहीं करते और अपनी फैमिली योजी जगह पर आते हैं और आप इंजॉय करते हैं चिल करते हैं और मगर पता कि खास वजह हैगी कि असं बड़े बंदे सोच सकते हैं कि भाई माहौल साढ़े पाकिस्तान इस टाइम बहुत ज़्यादा अफसोसनाक हालत में ही गया मगर बच्चों नहीं चाहते है कि सारे बच्चे इन टेंशन चल वो तुम पता है कि छोटे छोटे बच्चे ने वो ऐसी ऐसी गल अपने जेल तो फौरन दबाव पा लेंगे बिल्कुल बड़ी खुशहाल गल हमें ये बात बड़ी अच्छी लगी यहाँ पे कि फैमिलीज के साथ आए बच्चों को लोग लेके आए एक्टिविटी हो रही है लाहौर में एक लाइफ नजर आ रही है लाहौर में बिल्कुल ज़्यादा ऐसा ही है कि ये फैमिली के लिए है ओनली फैमिली के लिए यानी कि जो बच्चे बड़े होते हैं उनको नहीं अंदर आने देते जवान लड़के जो होते हैं उनको अच्छा अगे वगे जी कोई होटल अच्छी अच्छी गेम दिखाओ